morning student, how are you? I hope all will be well. Today we are going to start revision class, okay, for exam. Listen student, do you know about which chapter is coming in your exam? Now chapter 9, 10 and 11. So first of all we will read these exercises, okay. Now beta listen. Your chapter 9 is our school, okay. It has many exercises given in your backside of chapter. You have to learn all chapter 9, 10, 11, all exercise. Be carefully, okay. You have to learn properly. Got it? Ab listen student, how will you attempt paper? Aap paper kaise attempt karoge? Listen first. Suppose karo, I have given here, tick the correct answer. My suppose karo, I have given like this. Right, take right the correct answer. Take right correct answer. Suppose करो मैंने आपको give किया, जैसे मैंने आपको गिव किया द डैश लुक आफ्टर द स्कूल लाइब्रेरी. माय फर्स्ट क्वेश्चन जैसे हो गया द डैश लुक्स आफ्टर द स्कूल लाइब्रेरी. ओके, अब आई हैव गिवन हियर नंबर वे प्रिंसिपल like this, number B, teacher, number C, I have given like this, peon. Okay, my question is, the dash looks after the school library. So, do you know about this? Who is? Principal, teacher, I hear here, librarian. Okay. Librarian. My question is principal, teacher and librarian. So do you know about which answer will come in this fill in the blanks? So you say librarian. So first of all you have to tick, aapko is pe tick karna hai, and after that you have to take and you have to fill here, aapko yahan pe write bhi karna hai. Okay, got it? Listen, and second question, suppose listen, fill in the blanks. In your backside, it has given many fill in the blanks. So first of all, you have to learn. Be carefully. आपको उनको learn करना है बहुत अच्छी तरह से. और second, बेटा listen, you have to read all chapter. आपको पूरे chapter को read out करना है. Listen, if any fill in the blanks come in mid, तो where will you find? आप कहाँ से ढूंढोगे? तो first of all, listen me, you have to read. Also all chapter be carefully, okay. Agar aapko beta listen, you are looking back side all fill in the blanks, you didn't find any answer, aapko koi answer nahi mil raha hai, to first of all beta listen me carefully, you have to read. Aapko read karna hai, kisko? All chapter ko be carefully read karna hai, and after that you have to fill in the blanks. Aapko unko fill in the blanks ko fill karna hai, theek hai. एंड सेकेंड सपोज करो आपकी नोटबुक में गिव की गई हैं लाइक दिस ट्रू एंड फॉल्स एक्सरसाइज गिव की गई हैं, तो सेम एज इट इज़ यही है. आपको ट्रू एंड फॉल्स में भी क्या करना है? फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू रीड ऑल चैप्टर. आपको ऑल चैप्टर को रीड करना है और उसके आफ्टर आपको उसका आंसर ट्रू एंड फॉल्स में गिव करना है. ओके, एंड नेक्स्ट आपको गिव किया हुआ है स्टूडेंट मैच द फॉलोइंग, मैच द फॉलोइंग है आपको, तो उन मैच द फॉलोइंग को आप कर सकते हो आराम से, ठीक है. इफ़ यू क्या कहते हैं रीड दिस चैप्टर केयरफुली, अगर आपने इस चैप्टर को रीड किया है केयरफुली तो यू कैन डू इजिली, आप अच्छी तरह से कर सकते हो इसको. ओके, और नेक्स्ट बेटा आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. सपोज करो बेटा इन योर एग्जाम आंसर कम इन वन वर्ड, आपके एग्जाम में वन वर्ड में क्वेश्चन आता है. समझ में आया बेटा? आई एम सेइंग तो इफ इन योर एग्जाम कम वन वर्ड क्वेश्चन, तो बेटा उसके अंदर आपको वन वर्ड ही राइट करना है.
यू हैव टू राइट ओनली वन वर्ड, आपको वन वर्ड ही राइट करना है, उसमें फुल क्वेश्चन का आंसर नहीं राइट करना है। जैसा सपोज करो मैंने क्वेश्चन दे दिया हु इज द हेड ऑफ योर स्कूल, जैसे मेरा क्वेश्चन है फर्स्ट, जैसे मैंने आपको बोला लाइक दिस, वेट, जैसे माय क्वेश्चन है सपोज करो वेयर डू वी गो टू कैच ए बस, माय क्वेश्चन है वेयर डू वी गो टू कैच ए बस, अब ये क्वेश्चन आपका वन वर्ड में आ जाता है, ठीक है, तो आपको उसका आंसर ओनली राइट करना है बस स्टैंड, ओनली आपको वन वर्ड में आंसर राइट करना है। जैसे माय क्वेश्चन इज, मैंने क्वेश्चन दिया जैसे लाइक दिस टाइप, माय क्वेश्चन है राइट आंसर इन वर्ड वर्ड, माय क्वेश्चन है राइट आंसर इन वन वर्ड, ठीक है, माय क्वेश्चन है राइट आंसर इन वन वर्ड, ओके वन वर्ड। तो सपोज करो माय क्वेश्चन है जैसे लाइक दिस, वेयर डू वी गो टू कैच अ बस, वेयर डू वी गो टू कैच ए बस, हम बस को कहाँ से कैच करते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए, क्या आंसर होना चाहिए आपका, बस स्टैंड, ओके कहाँ से करते हैं, बस स्टैंड से, तो आपको बस स्टैंड आंसर राइट करना है, ओके बस स्टैंड से, क्लियर क्लियर। आपको इस तरह ओनली आंसर वन वर्ड में ही होना चाहिए, आपको पूरा आंसर राइट नहीं करना चाहिए, वी गो टू बस स्टैंड टू कैच ए बस, ये नहीं करना आपको कि हम बस को कैच करते जाते हैं बस स्टैंड पे, ही नहीं, आपको केवल आंसर बताना बस स्टैंड, तो ये आपको अपने माइंड में रखना है, ठीक है। और लाइक दिस टाइप, आपकी नोटबुक में क्वेश्चन है जैसे टिक राइट द करेक्ट आंसर, टिक राइट द करेक्ट आंसर में अ नर्स वर्क्स इन अ पोस्ट ऑफिस एंड हॉस्पिटल, तो आपको उनमें से वन को चूज करना है। जैसे अगर आपका आंसर, लिसन, योर आंसर इज पोस्ट ऑफिस तो यू हैव टू टिक ऑन पोस्ट ऑफिस, इफ योर आंसर इज हॉस्पिटल तो यू हैव टू टिक ऑन हॉस्पिटल, वॉट इट, ठीक है बेटा। और लिसन, यू हैव टू डू ऑल क्वेश्चन विद गुड हैंड राइटिंग, ओके आपको राइटिंग एकदम नीट एंड क्लीन रखनी है एग्जाम में, ओके अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है, नहीं आ रहा कुछ भी, तो आपको चैप्टर को अगेन अगेन रीड करना है, आपको चैप्टर को रीड करोगे अगेन अगेन तो आपको पेपर अच्छी तरह से आएगा, ठीक है बेटा, थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।